Hello everyone, welcome back to our channel Book Study with Anu. Today we are going to read class 9th first poem The Road Not Taken from Beehive book. So let's start with the introduction part. Poem The Road Not Taken is written in 1915 in England by American poet Robert Frost. This poem is one of Robert Frost and the world's most well-known poem. This poem has 4 stanzas, 5 lines each, and the rhyme scheme is A-B, A-A-B. At the end of this poem, I'll explain in detail about rhyme scheme and poetic devices. So keep watching. In this poem, the poet talks about a choice he has to make between 2 roads. इस कविता में कवि हमें बताते हैं कि उनके साथ कभी ऐसा भी हुआ था कि उन्हें 2 अलग अलग रास्तों के विकल्प का सामना करना पड़ा था. The road is compared to the different career options we face in our life and have to choose any one. रास्ते को अलग अलग करियर ऑप्शंस से तुलना की गई है जिसे हम अपने जीवन में सामना करते हैं और हमें किसी एक का ही चयन करना पड़ता है. The message poet wants to convey is that the choices we make today significantly impact our future. कवि हमें ये संदेश देना चाहते हैं कि जो विकल्प आज हम चुनेंगे वो हमारे भविष्य को ज़रूर प्रभावित करेगा. The career options we choose today will determine what we become tomorrow. जो करियर ऑप्शन आज हम चुनेंगे वही बताएगा कि कल हम क्या बनेंगे. If we make the wrong choice, then we can't go back and correct it. We will have no option other than regretting it. अगर हम आज गलत विकल्प चुनते हैं तो हम वापस पीछे जाकर उसे सही नहीं कर सकते. फिर हम पछतावे के सिवाय कुछ भी नहीं कर सकते हैं. So we should be wise while making decisions or choices in our life. इसलिए हमें ज़िंदगी में निर्णय लेते समय या कोई विकल्प चुनते समय होशियारी से अपना काम करना चाहिए. तो चलिए अब हम आपकी टेक्स्ट बुक से पढ़ना शुरू करते हैं. दिस वेल नोन पोएम इज़ अबाउट मेकिंग चॉइसेस एंड द चॉइसेस दैट शेप अस. ये प्रसिद्ध कविता विकल्प चुनने के बारे में है जो हमें आकार देता है. वेल नोन मतलब प्रसिद्ध या फेमस, चॉइसेस यानी विकल्प चुनना. रॉबर्ट फ्रॉस्ट इज़ एन अमेरिकन पोएट who writes simply but insightfully about common ordinary experiences. रॉबर्ट फ्रॉस्ट एक अमेरिकन कवि है जो आसानी से या सरलता से लिखते हैं लेकिन उसका बहुत ही गहरा अर्थ होता है. वो अपने सामान्य और साधारण अनुभवों के बारे में लिखते हैं. सिंपली यानी आसानी से या सरलता से, इंसाइटफुली मतलब गहराई से. फर्स्ट स्टैंजा. 2 roads diverged in a yellow wood and sorry I could not travel both. कवि कहते हैं कि एक बार जब वे एक सड़क पर चल रहे थे तब एक मोड़ आया
दो अलग अलग रास्ते थे और उन्हें एक को चुनना था। येलो वुड यानी पतझड़ का मौसम। Once the poet was walking down a road and then there was a diversion. There were two different paths and he had to choose one out of these two roads. Yellowwood means the season of autumn. Diverged means separated and took a different direction. Yellowwood means ऑटमन सीजन, पतझड़ का मौसम। आगे बढ़ते हैं। एंड बी वन ट्रैवलर लॉन्ग आई स्टूड। कवि का कहना है कि वह एक ही व्यक्ति थे और वे केवल एक ही सड़क पर यात्रा कर सकते थे। द पोएट सेज दैट एज ही वॉज वन पर्सन ही कुड ट्रैवल ऑन वन रोड ओनली। ट्रैवलर यानी यात्री, लॉन्ग यानी काफ़ी देर तक, स्टूड मतलब खड़ा रहा। एंड लुक्ड डाउन वन एज फार एज आई कुड टू वेयर इट बेंट इन द अंडर ग्रोथ। कवि वहाँ यात्री के रूप में खड़े थे और रास्ते को सावधानी पूर्वक जहाँ तक देख सकते थे वहाँ तक देख रहे थे। सड़क का चयन करने से पहले वे रास्ते को देखना चाहते थे कि वो उनके लिए ठीक है या नहीं। द पोएट केप्ट स्टैंडिंग देयर एज अ ट्रैवलर एंड लुक्ड एट द पाथ वेरी केयरफुली एज फार एज he could see it. Before taking the path, he wanted to know how it was. Was it suitable for him or not? वह उस मार्ग को देखने में सक्षम थे जहाँ से वह घुमावदार था, जिसके बाद इसे पेड़ों से ढका गया था और छिपा हुआ था। He was able to see the path till from where it curved, after which it was covered with trees and was hidden. Bent यानी मुड़ गया, अंडरग्रोथ मतलब घने पेड़ या झाड़ियाँ। इस कविता के माध्यम से कवि हमें बताना चाहते हैं कि यह हमारे जीवन में भी होता है, जब हमारे पास विकल्प होते हैं लेकिन हमें उनमें से केवल एक को चुनना होता है। हम ये सोचने के लिए समय लेते हैं क्या यह हमारे लिए उपयुक्त है या नहीं, और केवल तब हमें कौन सा रास्ता चुनना चाहिए इस पर निर्णय ले सकते हैं। इट हैपन्स इन आवर लाइफ ऑल्सो when we have choices, but we have to choose only one out of them. We take time to think about it, whether it is suitable for us or not, and then we take a decision on what path we should choose. Let's move to the second stanza. Then took the other just as fair and having perhaps the better claim. कवि कहते हैं कि जंक्शन पर लंबे समय तक इंतज़ार के बाद अंततः कवि ने एक रास्ता चुनने का फैसला लिया और उन्होंने उस रास्ते पर चलना शुरू किया। दोनों ही रास्ते समान रूप से अच्छे थे और जो रास्ता उन्होंने चुना था वो उनके लिए अच्छा था। After waiting for a long time at the junction of the two roads, finally the poet decided to took one of the roads and started walking on it, because to him both the roads were equally good and this path was better for him.
फेयर यानी उचित, परहैप्स मतलब शायद, क्लेम यानी दावा। बिकॉज इट वॉज ग्रासी एंड वॉन्टेड वेयर। आगे कवि कहते हैं कि वो रास्ता जो उन्होंने चुना था वो घास युक्त था और इसका उपयोग नहीं किया गया था और शायद बहुत ही कम लोगों ने वहाँ पर वॉक किया था। फर्दर पोएट एड्स दैट द पाथ दैट he took was grassy and it was unused and probably not many people had taken this path। grassy यानी घास युक्त, wanted where मतलब hardly used। though as for that the passing there had warned them really about the same। हालांकि कुछ समय उस रास्ते पर चलने के बाद उन्हें एहसास हुआ कि दोनों रास्ते एक समान हैं और लोगों द्वारा इसका उपयोग किया गया था। आफ्टर वॉकिंग ऑन दैट पाथ फॉर सम टाइम ही रियलाइज्ड दैट बोथ द पाथ्स वर सिमिलर एंड यूज्ड बाय पीपल। पासिंग मतलब गुजरना, वॉन मतलब उपयोग किया हुआ। कवि कहते हैं कि हमारे जीवन में भी हम कोई भी रास्ता या विकल्प अपनाते हैं, लेकिन उन सभी के फायदे, नुकसान, समस्याएं, चुनौतियां समान हैं और हमें उनका सामना करना चाहिए। हमें लगता है कि हम एक बेहतर विकल्प चुन रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। Even in our life, we take any path or option, all of them have the same benefits, disadvantages, problems, challenges, and we must face them. We think that we are choosing a better option, but it is not exactly. Let's move to the third stanza. And both that morning equally lay in leaves, no step had trodden black। कवि कहते हैं कि उस सुबह दोनों रास्ते एक जैसे दिख रहे थे, दोनों रास्तों पर पत्ते पड़े थे और किसी ने उन पर कदम नहीं रखा था क्योंकि वे अभी भी हरे रंग में थे। इक्वली यानी समान रूप से, ट्रोडन ब्लैक मतलब पैरों से कुचली हुई। द पोएट सेज दैट बोथ द पाथ्स वर सिमिलर दैट मॉर्निंग, बोथ हैड लीव्स ऑन देम एंड नो वन हैड स्टेप्ड ऑन देम एज दे वर स्टिल ग्रीन इन कलर। ओह, आई केप्ट द फर्स्ट फॉर अनदर डे। कवि ने तय किया कि उस दिन वे एक रास्ता लेंगे और दूसरे दिन एक और रास्ते पर चलेंगे। पोएट डिसाइडेड दैट ही वुड टेक वन पाथ एंड कीप द अदर पाथ फॉर अनदर डे। येट नोइंग हाउ वे लीड्स ऑन टू वे, आई डाउटेड इफ आई शुड एवर कम बैक। हालांकि वह जानते थे कि एक रास्ता दूसरे रास्ते पर जाता है। कवि जानते थे कि वह अपनी पसंद के अनुसार वापस नहीं जा सकते। Although he knew that one way leads on to another way, he knew that he could not go back on the choice that he had made। आगे कवि कहते हैं कि इसी तरह हमारे जीवन में भी एक बार जब हम एक विकल्प चुनते हैं तो हमें उस विकल्प के साथ आगे बढ़ते रहना चाहिए और हमें कभी भी वापस आने और दूसरे विकल्प को लेने का मौका नहीं मिलेगा जो हमने पहले छोड़ दिया था। Similarly, even in our life, once
we choose an option, we must keep on moving ahead with that option, and we never get a chance to come back and take the other option that we had left earlier. Fourth stanza. I shall be telling this with a sigh somewhere ages and ages hence. कवि कहते हैं कि भविष्य में वे गहरी सांस लेते हुए बताएंगे कि एक समय वह जीवन में ऐसे मोड़ पर पहुंच गए थे. साय मतलब आह भरना, डीप ब्रेथ, एजेस एंड एजेस यानी लॉन्ग पीरियड, हेंस यानी भविष्य में. पोएट सेज दैट इन द फ्यूचर ही विल टेक अ डीप ब्रेथ एंड से दैट वंस अपॉन अ टाइम he had reached such a point in life. Two roads diverged in a wood and I. कि उनके सामने दो विकल्प थे. That there were two options for him. आगे बढ़ते हैं. I took the one less travelled by and that was made all the difference. और उन्होंने वह रास्ता चुना था जो बहुत कम लोगों द्वारा उपयोग में लाया गया था. उस रास्ते को चुनने के निर्णय ने उनके भविष्य को चिन्हित किया. इसी तरह भविष्य में आप कह सकते हैं कि जीवन में एक समय आपके सामने भी दो रास्ते आए थे और आपने वह रास्ता चुना जिस पर कम लोग चले थे. उस वक्त जो फैसला आपने लिया था उस फैसले की वजह से ही आप हैं. He travelled on that road which had been travelled by lesser number of people. That decision of his decided his future. Similarly, in future, when you grow up, then you will say that once upon a time, when you were young, you had two options. The choices that you made you what you became of it. Less travelled मतलब travelled by a fewer people. बहुत कम लोगों ने उसका उपयोग किया होगा. कविता के माध्यम से कवि एक शक्तिशाली संदेश देते हैं कि लोगों को अपने जीवन में समझदारी से निर्णय लेना चाहिए, क्योंकि जो निर्णय आप लेंगे उसका असर आपकी बाकी की ज़िंदगी पर पड़ेगा. Here, poet gives a strong message to students that you should be wise and be careful while making choices out of the options that you have in your life, because your future depends on the choice that you make today. राइम स्कीम के लिए हमें चारों लाइंस के लास्ट वर्ड्स को देखना होगा. फर्स्ट लाइन में है वुड, तो ये होगा ए. सेकंड में है बोथ. अब ये इसमें राइमिंग वर्ड्स नहीं है वुड के साथ, तो इसे हम बी कहेंगे. स्टूड, स्टूड ये वुड का राइमिंग वर्ड है, तो ये हो जाएगा ए. कुड भी वुड का राइमिंग वर्ड है, तो ये भी हो जाएगा ए. नेक्स्ट है अंडर ग्रोथ, ये बोथ का राइमिंग वर्ड है, तो ये हो जाएगा बी. तो इसकी राइमिंग स्कीम जो है ए बी ए बी. नेक्स्ट पूरे स्टांजास में भी यही राइम स्कीम फॉलो की गई है. नेक्स्ट पोएटिक डिवाइस हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे. वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब.